सुबह की धूप में। बारिश होने के बाद देखो कितना बढ़िया मौसम हो जाता है। पहले सारा ग्राउंड वगैरह कैसा लग रहा था, बिल्कुल ऐसा लग रहा था सूखा सूखा सा। अभी कितना ग्रीन ग्रीन दिख रहा है। अभी गाइस 3-4 दिन से यहाँ पे बारिश हो रही थी, आज जाके मौसम थोड़ा सा अच्छा हुआ है और आज बारिश रुकी है और थोड़ा थोड़ा धूप निकला है अभी, आप देख सकते हैं। लेकिन गर्मी बिल्कुल भी कम नहीं है। गर्मी इतनी ज़्यादा है, बिल्कुल ह्यूमिडिटी इतना ज़्यादा हाई हो रखा है, बिल्कुल स्वेट वाली एकदम मौसम हो रखी है, स्वेटिंग हो रहा है बहुत ज़्यादा। फिर भी आप बाहर देख सकते हैं कितना अच्छा मौसम लग रहा है देखने में, बिल्कुल हरा भरा। पापा मैं आपको एक चीज दिखाऊं? दिखाओ। ये देखो कितने सारे फ्लावर निकले हैं। गाइस ये फ्लावर का पौधा देख रहे हो आप, कितना खूबसूरत लग रहा है और बारिश के मौसम में इतने सारे इसमें फ्लावर्स निकले हैं। गाइस ये जो फ्लावर का पौधा हमने दिखाया, इस फ्लावर के पौधे को जब हम लाए थे बहुत छोटा सा था और जब हम इसको लगा रहे थे, प्लांटिंग कर रहे थे इसकी, तो इसका जड़ टूट गया था। हम लोग को लग रहा था कि ये बिल्कुल बेकार हो गया, इसको लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन फिर भी हमने इसको लगाया और 2-3 महीने बाद इतने ज़्यादा फ्लावर्स और इतने खूबसूरत अभी ये पौधा हो गया, मुझे तो बिलीव ही नहीं हो रहा है। और गाइस आज संडे का दिन है और बाहर इतनी ज़्यादा बारिश हुई है पिछले 2-3 दिनों में कि हर जगह पानी पानी। आपने न्यूज़ में देखा ही होगा कि गुरुग्राम का क्या हाल हो रखा है। जिस सिटी को हम मिलेनियम सिटी बोलते हैं, अभी जाके आप देखेंगे उस गुरुग्राम को तो आपको बिलीव नहीं होगा कि इतना हाईटेक तरीके से यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के बाद भी पानी का इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया है कि पिछले 2 दिनों से हम वर्क फ्रॉम होम ही कर रहे हैं। ऑफिस जाने की हिम्मत नहीं पड़ रही है, क्योंकि गाइज अभी 2-3 दिन पहले मैं ऑफिस जा रहा था और मुझे ऑफिस पहुंचने में, जिसका रास्ता मैक्सिमम होना चाहिए 35 मिनट्स, मुझे लगे पौने 2 घंटे। तो पिछले 2 दिनों से हम लोग वर्क फ्रॉम होम ही कर रहे हैं गाइज। और आज हमने डिसाइड किया गाइज कि आज घर का जो लंच है वो हम बनाएंगे, उसमें बनाएंगे भंडारे वाली सब्ज़ी। चूँकि अभी सावन का महीना चल रहा है और लहसुन प्याज वगैरह तो हम लोग यूज़ नहीं कर सकते गाइज, तो आज बिना लहसुन प्याज के भंडारे वाली सब्ज़ी बनाएंगे और पूड़ी बनाएंगे। जो गाइस कल हम लोगों ने जो मॉल गए थे ना, तो मैंने पापा से बहुत जिद करके ये सारे खिलौने लिए। तो चलो गाइस मैं आपको ये खोल के दिखा देती हूँ इसमें क्या क्या है। चलो देखो इसमें क्या है पहले। ओ इसमें बहुत सारे कार्ड है, देखो कितने प्यारे प्यारे डोरेमोन के। और इसमें एक ऐसे कार्ड ये दिए थे ना, तो ये एक ऐसे वाले थे। ओह नीचे गिर गया, कोई बात नहीं। और सुंदर, अब चलो मैं आपको ये खोल के दिखा देती हूँ। और देखो इसमें क्या क्या है। एक और बैग है, इसमें देखो कितना क्यूट सा है। और इसमें एक क्लिप है, दिखाऊं? ये देखो और क्लिप है इसमें, देखो। हाँ। और इसमें एक ये वाले कॉम है, निकल नहीं रहा है, कोई बात नहीं, निकालती हूँ। ये कॉम है। और तो गाइस भंडारे वाले सब्जी का प्रिपरेशन हम स्टार्ट कर रहे हैं अभी। और उसके लिए अभी हमने आलू को बॉईल कर लिया है और हो गया है, बॉईल हो गया अच्छे से। हाँ हो गया। इसको एक्चुअली क्या है, पूरा बॉईल नहीं करेंगे। उससे पहले इसके लिए जो स्पाइसेस जो प्रिपेयर करना था, उसके लिए हमने इसमें शाही जीरा ले लिया है, साबुत धनिया ले लिया है और कुछ साबुत गरम मसाले हैं, सबको मिक्स कर लिया है। अब इसको पहले क्या करते हैं, पाउडर फॉर्म में इसको चेंज कर लेते हैं। और देख रहे हैं गाइस, ये बिल्कुल ये देसी वाला, ये स्टोन वाला क्या बोलते हैं इसको पता नहीं। तो इसमें पहले क्या करते हैं, मसाले को पाउडर फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। इसको गाइस हम मिक्सिंग में भी ग्राइंड कर सकते थे, लेकिन मिक्सिंग में अगर इसको जब ग्राइंड करेंगे तो इसके फ्लेवर में और ये जो स्टोन वाले जो भी हैं इसमें बहुत डिफरेंस आ जाता है गाइस। इसको क्या हम अभी इसी में पाउडर फॉर्म में चेंज कर लेते हैं। तो गाइस जैसा आप देख सकते हैं, भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने सारे इंग्रेडिएंट्स जितने भी होते हैं सब प्रिपेयर कर लिए हैं। उसके लिए हमने कुछ कटे हुए टमाटर, आलू के बारे में हमने बताया था आपको, कुछ हरी मिर्च है जिसको छोटे छोटे टुकड़े में काट लिया है। ये स्पाइसेज हमने आपको बताया ही था कैसे बनाया था। और ये कुछ नॉर्मल स्पाइसेज हैं जो। तो गाइज
ये जो सब्जी होती है इसमें बहुत ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें तो बिल्कुल आप चाहें तो हल्दी नमक में भी इसको बना सकते हैं, और थोड़ा सा धनिया, अगर धनिया पाउडर है आपके पास तो भी आप बना सकते हैं। तो ये सब्ज़ी बनाने के लिए गाइस हम सरसों तेल यूज कर रहे हैं, और बिल्कुल थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं लेंगे, इतना काफ़ी है। थोड़ा सा ही। गाइस जिसमें हम लहसुन प्याज का यूज़ नहीं कर रहे हैं, ये आप ध्यान रखना इसमें कि लहसुन प्याज का यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं गाइस। तो हमने जो भी इसमें मसाले और टमाटर इसमें ऐड किए थे, ये सौते हो चुके हैं, थोड़े थोड़े पक गए हैं। तो गाइस इसमें जो मैश किए हुए पोटैटो है इसमें मिक्स कर लेते हैं। गाइस अब जो ये घर में यूज करने वाले नॉर्मल मसाले हैं वो थोड़ा थोड़ा ऐड कर लेते हैं इसमें। अब इसको भी गाइस थोड़ा थोड़ा अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। बहुत सिंपल है, कोई भी बना सकता है। अगर किसी को खाना बनाने नहीं आता वो भी फर्स्ट टाइम ट्राई करेगा और वो भी बना सकता है इसको। इतना इजी रेसिपी है इसका। और देखो गाइज ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है, अभी आप देख सकते हैं इसको। अगर इसको ऐसे भी अगर खाना चाहें तो आलू पूड़ी आपने सुना होगा, आलू पूड़ी, तो ये वही वाला आलू है गाइज। तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ग्रेवी बनाने की ज़रूरत ही नहीं है इसमें, लेकिन हम ग्रेवी बनाएंगे। तो गाइज इसमें हम अब पानी ऐड कर रहे हैं। गाइस इसमें अब ये हमारा ग्रेवी ऑलमोस्ट डन हो गया है, तो इसमें थोड़ा सा ये कटा हुआ धनिया डाल लेते हैं। और इस सब्ज़ी को बनाने में गाइस कोई साइंस टेक्नोलॉजी नहीं है, कोई भी बना सकता है। तो आप भी ट्राई करके देखिए घर पे, बहुत सिंपल सा रेसिपी है। और देख के आपको समझ में आ गया होगा कि बिल्कुल वैसा ही दिख रहा है जैसा भंडारे में हम सब्ज़ी खाते हैं। तो सब्ज़ी हमारे रेडी हो गया, इसके बाद अब पूड़ी बनाएंगे गाइस। तो गाइस सब्ज़ी हमारा रेडी हो चुका है। अब पूड़ी बनाने के लिए कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है, और ये देख सकते हैं इतने सारे आटे के और थोड़ा सा मैदा मिक्स किया है इसमें, और उसके पेड़े बना लिए हैं छोटे छोटे। तो इसको पूड़ी वाले शेप में पहले बेल लेते हैं। गाइस जी बहुत ज़्यादा गोल गोल तो नहीं हुआ है, लेकिन ओके ओके है। तो गाइस देखो ये पूरी कितना बिल्कुल एकदम गुब्बारे की तरह फूल गया है। तो इसको निकालते हैं, इसको प्लेट में सर्व करते हैं गाइस, फिर मिलते हैं आपसे। क्या कर रही हो? पूरी बेल रही हूँ। देखते हैं कैसा पूड़ी बेल रही हो। ये तो गोलगप्पे बना रही हो बेटा तुम। पूड़ी ऐसा होता है? हाँ। तो गाइस पूड़ी और ये सब्ज़ी देखिए हमारा बन के रेडी हो गया है, और आप कलर देख के समझ सकते हैं कि कैसा बना है ये। और पूड़ी भी बिल्कुल हमने खुद से बनाया, और बिल्कुल ये देखो एकदम फूले फूले से पूड़ी बने हैं। तो गाइस इसको खाते हैं, इसका टेस्ट बताते हैं। बहुत गर्म है गाइस।
शुद्ध शाकाहारी खाना। कैसा बना है? तो गाइस इसको हम लोग जल्दी से ख़त्म करते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। I invite you to subscribe to my channel and join our amazing community.